First of all, you should go for networking operating system. Okay. You must be familiar with the Linux system, Linux environment. You should know the command. You should know how to change the file, how to mount the file, how to copy the file, how to. ओके सर, थैंक यू सर। एनी क्वेश्चन? हेलो सर, हेलो. सर इज देयर एनी ऑल्टरनेटिव फॉर रबर डकी बिकॉज इट इज रियली कॉस्टली। Yeah, you can make it on your own. That was I was saying. You can use your pen drive and make it on your own. And sir, could you repeat the thing you told about your college? Like you used to use a pen drive and do something. That part was Yeah, not clear that time. I was saying that during our college, we used to configure our pen drive with a key logger. Okay, and we used to insert that key logger into central library system and our friend system, so that anyone that would come and do any activity or hit any key on the system, we used to get to know. Later on, we used to go and harvest the information. But I'm saying that this is only for educational purpose. Don't do this. Yeah, okay. Thank you, sir. Any हेलो question? सर, Okay, hello. टूल्स फॉर स्पूफिंग। Spoofing. यस, You can Google it. Yeah, there are n number of tools for spoofing. I don't remember the name right now. सर फॉर कॉल स्पूफिंग। You are asking for VoIP spoofing. यस सर, I don't remember. You can Google it. Yeah. You can Google. There are software, there are certain software that uses that could be used. These all are they don't work, yeah. They don't work better. Means I have used a government application and all government product and सर। हेलो yeah. सर, सर फॉर अ पर्सन हु इज हैविंग अ गुड हु इज हैविंग इंटरमीडिएट नॉलेज इन दिस फील्ड एंड दे वांट टू स्टार्ट द जॉब एज अ फ्रेशर इन दिस फील्ड, सो व्हाट आर द डोमेन्स एंड हाउ कैन दे गो टू दैट एक्सेप्ट फॉर वीएपीटी अदर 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 डोमेन्स। Okay, मतलब यू आर आस्किंग अपार्ट फ्रॉम वीएपीटी व्हाट आर द अदर डोमेन्स. यस सर, वीएपीटी दे कैन डू बाउंटी हंटिंग एंड लेटर या देयर आर टॉकिंग टू एन अ नंबर ऑफ कंपनी। थिंग्स यू कैन डू अंडर वीएपीटी बट आई विल नॉट गो फॉर वीएपीटी. आई विल से गो फॉर ऑडिटिंग. ऑडिटिंग हैज एनफ मनी. आई यस विल से प्लेंटी यस ऑफ सर, मनी. सो गो फॉर ऑडिटिंग, गो फॉर नेटवर्किंग, गो फॉर फोरेंसिक कंसल्टेंट. You can also, if you are creative enough or smart enough, you can go for what you call this social media expert. Nowadays, social media is a huge thing to do. So you can go for social media. There are n सर, number of branches you can go for. सर एंड व्हाट इज ऑडिटिंग? यू आर टेलिंग अबाउट ऑडिटिंग। Auditing means, have you heard about ISO? Have you heard about ISO? International standard. इंटरनेट, यस Yes. सर। Yeah. So auditing is there are certain rules and regulations under which the company had to be run. Let's suppose I own a company XYZ and I provide security to other company. Let's suppose your company. You asking security from me. You are a startup and you are asking a security from me and I give you security. Then I have to follow that guidelines. I have to follow the guidelines. They are the standard guidelines. Under auditing, if you are an auditor, it is more like income tax department. You know the income tax department? Yes, sir. So it is more like income tax department. You take your file, you take your what you call it knowledge, and you investigate the company if it is running on the basis of all the guidelines or it is following all the guidelines because. Ultimately, that company is holding data of different companies, some other two, three, four companies. So he or that company should must follow the
company must follow the guidelines. That is what the role of auditor. And they earn a lot. There is a faculty of LPU. He is my guru and mentor. Initially, he was in BAPT, but I don't know why he lost the interest. And now he is in auditing and he is doing fantastic work. We used to chat, we used to call, he used to tell me about his work, I used to tell him about his work. He is doing a great job. Yes, sir. So, I mean, how can a fresher come into auditing? Like for VAPT, we need experiment. Yes, sir. Please. Yes, sir. For auditing, there are certain certifications like ISO 27001. You can Google, there are N number. But ISO 27001 is the basic one. If you have that certification or if you have cleared that exam, you can easily participate into the rest of this auditing field. Basically, you have to be certified into this. Matlab, if you are into the auditing, you want to go into the auditing, you have to be certified. Why should a company should trust you if you are not, if you don't know the rules and regulations? Under this certification, they will teach you about the cyber law, the rules, what are the things that you have to see. Yes, sir. Hello, sir. apart from EC Council CH certification, what are the equally qualified certifications in ethical hacking? Bro, if I have to say for the certification, why do you want to go for certification? Because what is your main field of interest? Sir, what is your main field of interest? I am interested in VAPT and bug bounty hunting. Bro, I am too into this field, but I don't have any certification. You don't need any certification, bro. It's not mandatory, sir. Yeah. I'm saying that let's suppose you passed your CEH, okay? Let's suppose you passed your CEH or you passed your Pentest Plus or let's suppose XYG, anything. But the problem that you will solve or the when you will come into the field and you will try for a bug bounty, you will get different environment each time. So you have to have an attitude of learning. Yeah, I will not say that don't go for the certification, but if you are thinking that certification will get you into this field, then you are wrong. You have to have a mindset of learning everything. You must follow certain great personality into this field. Namsay, Jason Haddix, there are a number of things. You have to be active on social media. You have to be active on Twitter. You have to be active on reading the blogs. You have to be acting in solving the CTA, solve the problem. You should know what are the things going into the field. Because VAPT is a field of learning. You have to learn every time. Otherwise, you will be left in this field. Sir, is there any education mandatory for this VAPT and bug bounty? No. I have seen people from other background, from arts, from commerce, even from class 12, who are doing much better than me. So you don't need any graduation needed, sir? No. You don't need it. You have to be, if I have to say, you have to conclude in one line, I will say you have to be insane in this. You have to be like, you have to go pagal for this. If you have that mindset, you will definitely find the answer for the problem. VAPT is high in demand. Is high in pay scale. It is so glamorous, but don't fall for the game. Fall for what you want. Sir, I had one doubt regarding bug bounty hunting. Yeah. If a company not having a VAPT and any platforms like bug reporting standard, if we find a bug on their site and we report to admin, is there any legal action taken against us? Yeah. If the company wanted, he could take the legal action. I will say one incident. अभी थोड़ा दिन पहले क्या हुआ, मैंने DRDO पे या पता नहीं यार, I work for MSA intelligence bureau. तो I was interested into this field. तो मैंने इन्हीं का सिस्टम पर ट्राई करना शुरू कर दिया. Later on, मेरे ऊपर ही एक्शन होंगे भाई, तो don't go. अगर if they don't allow you, so don't go, भाई. Don't go.
first ask them. Sir, I have a doubt, sir. Can you please give us the information about the competitions of hacking where we can show our talents? मतलब what you are asking, competitions तो इसमें है यार, मतलब yes, what is sir. your main question? Sir, my main question is there are some competitions. So, sir, can you please? अच्छा, you are asking for the any competition or any yes, sir. Something. There are n number of CTF programs they are going. But I will say before entering into the CTF program, there is a package of CTF machines on Vulnerhub. Have you heard about it? No, sir. There is a Kioptrix website. Like. Yeah. There is a website called Vulnerhub. Go and check over it. They have n number of boxes. If you could solve that boxes, if you don't get frustrated while solving, or if you have so different approach of solving, and if you could solve the boxes, you will definitely do fine into the bug bounty field. But before getting the good hand over it, I will not say to go into the jump into the competition, because this field is so glamorous and so frustrating. मैंने भी starting में यही गलती किया था. मुझे लगा कि मैं तो कुछ कर ही देगा, बट लेटर ऑन व्हेन आई टॉक टू पीपल, व्हेन आई टॉक टू फ्रेंड्स इनटू दिस फील्ड, दे टोल्ड मी आई हैव टू गेट द बेसिक नॉलेज, आई हैव टू लर्न फॉर समथिंग, आई हैव टू अंडरस्टैंड द सिस्टम, हाउ टू गेट इनटू इट. सर, कैन यू रिपीट द साइट नेम वेयर वी हैव टू? अरे, आई विल मैसेज इट टू द चैट, वी चेक इट. ओके सर. Sir, I have a question. How can we learn about device analysis? Device? Okay. Yes, sir. Like, sir, I want to learn about mobile analysis or malware analysis. So where I can learn about that? But there are books, pentesting malware. There are books. But what you are asking? So you are asking 2-3 questions in one line. What is your exact question? You want to know about the malware, or you want to know about the mobile application? Because when you are saying mobile devices, there is lot of things into the mobile device. Sir, I want to be a analyst. Analyst, matlab you want to come into the forensic department? No, sir, not in that. I want to when we try something on, when we try. You can go in Hindi, it's not problem. Main yes, thing sir. Is cheeze clear honi chahiye. Sir, I can't explain that. I'm not explaining right that. I want to say we try attack or we scan any system. So how can we analyze that? Okay. So you are what saying we have that to do a suppose next step. Okay. Let me repeat the question and then you say if I am getting it right. So you are saying that you have scanned a system and you got some information. Now how you will know that this information is what information? Yes, sir. Right. For this you have to learn, man. For this you have to go for the port. What is port? What is the services? What are services that a system run? Let's suppose you run a Deer Buster. Deer Buster is a tool that scan a website and give you a directory over the system, over the website. So you have to know that what Deer Buster is doing. You have to know that what are the things that it is giving. Let's suppose xyz.com is a page and I run Deer Buster over it and I got xyz.com/robots.txt or xyz.com/admin.txt or login.ph, anything. So you have to know that what login does. How does it look like? If you, and let's suppose ki you are a bug bounty hunter and you scan a website and you got a supplement called xyz.com/login.php. If you are a bug bounty hunter, then you will know that this login.php could be used for entering a SQL injection payload, or you can proceed your attacks via SQL injection,
or accesses. So you have to learn. First of all, you have to learn about the attacks. What are the attacks? What are the endpoint of the attacks? Similarly, if you are scanning a system, let's suppose you run a, let me show you something. Hold on. सर ओके है सर यस टेल मी सर डज वी नीड एनी प्रोग्रामिंग नॉलेज फॉर हैकिंग यार देखो अगर प्रोग्रामिंग नॉलेज नहीं है ना तो कोई दिक्कत नहीं वंस यू गेट इनटू द हैकिंग फील्ड ऑटोमेटिकली ये समझ में आने लगेगा कि प्रोग्रामिंग इज इंपॉर्टेंट सो फ्रॉम देयर यू विल गेट अ ज़ीरो ऑफ लर्निंग फॉर प्रोग्रामिंग अच्छा सर Can you see my screen? हाँ यस सर पाइथन की किस चीज पे फोकस करना पड़ेगा ज्यादा हैकिंग के लिए क्या चीज के लिए पाइथन में अगर हम पाइथन सीख रहे हैं तो पाइथन में कौन से टॉपिक पे ज्यादा फोकस करना पड़ेगा पाइथन सब सीखने की जरूरत नहीं है पाइथन बेसिकली आपको समझ में आना चाहिए स्क्रिप्ट जो होती है ना कोड जो होती है आपको ऑनलाइन मिल जाता है आपको पाइथन समझ में आना चाहिए कि डेटा फ्लो कैसे कर रहा है ठीक है ओके सर सर कैन यू टेल अस वेयर वी कैन लर्न क्रिप्टो एंड स्टेगनो देयर आर प्लेंटी ऑफ ब्लॉग्स हियर ऑन द मीडियम यू कैन चेक ऑन द मीडियम और यू कैन फॉलो द ट्विटर यू कैन यू मस्ट फॉलो द ट्विटर सर सर लाइक सर आई वांट टू आई एम अ स्केप्टिकिडी नाउ in this okay. but I want to know what it how it works behind that I'm not getting any that level of information okay so what is your level do you know everything about networking operating system Linux and hello yes sir do you know something information मतलब you know are you clear about operating system networking yes. Linux if you know these three four things then you can proceed into whatever field you want you will hardly require 4 to 5 or 6 months to be good enough into the field just don't fear into the field thoda door se dekhne mein darawna lagta hai but it is not like the नहीं हो पाया इट्स सो इजी सो द गाय वाज आस्किंग आई डोंट नो व्हाट हिज नेम ही वाज आस्किंग अबाउट द सिस्टम में कैसे पता होगा कि क्या हो रहा है सो कैन यू सी माय स्क्रीन सर अभी नहीं दिख रहा सर काली अभी आपको नहीं दिख रहा सर सिर्फ सर ओरेकल दिख रहा है वर्चुअल बॉक्स दिख रहा है काली नहीं दिख रहा काली नहीं दिख रहा सर एंटायर स्क्रीन शेयर द एंटायर स्क्रीन कैन यू सी नाउ यस सर अभी दिख रहा है टर्मिनल दिख रहा है यस सर ओके तो अभी जो आप पूछ रहे थे कि कैसे पता होगा कि सिस्टम में कि क्या है क्या नहीं है आप देखो यहाँ पे मैंने यूएन का एक वो है क्या है रिपब्लिक ऑफ कोरिया का है यूएन रिपब्लिक ऑफ कोरिया का उसको मैंने स्कैन किया बेसिकली इसको मैं एक बग खोज रहा था इसलिए मैंने इसको उठाया तो इसको मैं वर्क कर रहा था तो आप देख सकते हो डॉट बैश हिस्ट्री डॉट हिस्ट्री डॉट एच टी एक्स एस ये सब लिखा हुआ आपको दिख रहा है ना यस यस तो हाँ बताओ हेलो यस सर यस सर यस सर कुछ पूछ रहे थे यस सर दिख रहा है
हाँ तो मैं ये बोल रहा हूँ कि आपको पता होना चाहिए कि डॉट, आपको ना एक एक करके जाके देखना पड़ेगा कि डॉट हिस्ट्री में क्या है डेटा, डॉट HDFS में क्या है डेटा। आप यहाँ से देख के नहीं बोल सकते। ये जब आपने टूल को चलाया, व्हेन यू रन दिस टूल यू गॉट सर्टेन सब डोमेन्स, ये सब डोमेन्स को आपको मैनुअली जाके चेक करना होगा। ऐसा हो सकता है कि इसमें से किसी एक में एक फ्लैग मिल जाए, वो आप यहाँ से देख के नहीं बोल सकते। ये जो टूल्स होती है ये आपके काम को आसान बनाती है। यहाँ आपको मैन्युअली एक एक पेज पर नहीं जाना पड़ेगा, सारे सब डोमेन से ही टर्टल लिस्ट हो जाएगा। सर कैन यू टीच इन इंग्लिश सर? सॉरी यस सर। सो आई वाज सेइंग कि आई टुक वन टारगेट कॉल्ड unrok.org। दिस इज अ टारगेट, दिस इज अ सब डोमेन ऑफ यूनाइटेड नेशन फॉर रिपब्लिक ऑफ कोरिया, एंड आई टुक दिस बिकॉज आई वाज वर्किंग ओवर इट फॉर फाइंडिंग अ बग। You can see that I run dirbuster over it and I got certain subdomains like .bashistory, .history, .htaccess, .htpassword. So you can get the subdomain, but just by looking the screen, you cannot say that what could be the information that must be relying on the subdomain. You have to go manually. You have to check this subdomain one by one. These tools makes your things easy so that you don't have to visit every page over the subdomain. Okay. Yes, sir. So you have to be familiar ki dot history, what does dot history contain? So with name it says that there must be certain old event or data of old event or data of old cache or old pages. So you can just think or be creative and go for it. Any other question? सर हाउ मच वर्क, कितना वर्क करता है, मतलब कितना अपन को कितना आना चाहिए और किस तरीके से अपन सबसे बेस्ट वे में अपन सीख सकते हैं वर्क? आप बोल रहे हो कि सर वर्क कहाँ से, व्हाट इज द लिमिट ऑफ वर्क शूट की बात कर रहे हो? यस सर। वर्क शूट ये मतलब ऐसा नहीं है कि दिस इज नॉट लाइक कि you read something or you go for this book and you have to matlab isko aapko practice hona padega anytime, you have to use it so frequently kyunki isme na kya hota hai ki the port swigger company add the update each day, wo kab kya naya update add kar dega, we don't know matlab what are the updates are there for the product, so you have to use it frequently. Okay, sir. If you are getting, if you wanted to come into the VAPT or bug bounty field, remember two things. You must have good hands on all top 10 vulnerability, and you should be so familiar with the bugs. That's it. If you could command these two things, you could come into the field. You could get the bug. Sir, can I do one question, sir? Yeah, sure. Sir, you know how to do OTP bypass using verb sheet? Catch it? Can you repeat the question? OTP bypass? No, yaar. I don't use verb sheet much. I use tools. I don't use verb sheet. Okay, sir. How will you get tools for this? OTP bypass, I haven't worked on it yet. I was working on the application firewall bypass. So you can use SQL injection. I will give you a query. This is the query. This is the okay. Sir. Passing the web application firewall. Yeah, yeah. Go. Yes. सर जो ओटीपी बाईपास जो होता है, मतलब उसका बैकग्राउंड क्या होता है, मतलब होता कैसे, यूजर से मिलता है या फिर वेबसाइट में कुछ करते हैं? अच्छा, यू आर आस्किंग कि ओटीपी जनरेट कहां से होता है? नहीं, जेनरेट नहीं होता, मगर हम लोग जो बाईपास करेंगे ना, वो कोई कोई होता है कि यूजर से ही कैसे ले लेते हैं, मतलब विदाउट रैट यूज किए, विदाउट एनी यूजर इंटरेक्शन किए लोगों से ले लेते हैं, और कोई कोई वेबसाइट से ले लेते हैं, तो मतलब यूजफुल कौन सा अच्छा है? मैं हमको
अच्छा मैं पर्सन बोलता हूँ, कोई कोई होते हैं जो यूजर के मतलब यूजर को बिना कोई इंटरेक्शन के, मतलब वो कुछ नहीं, यूजर कुछ नहीं करेगा, कोई डेट कुछ नहीं डाउनलोड करेगा, मगर उसका ओटीपी इसके पास आ जाता है, ऐसे सेवन टाइप का कुछ यूज करते हैं। और वेबसाइट कोई कोई वेबसाइट में कैसे करके वर्ब सूट से बाईपास होता है? देखो एक तो होता है ओटीपी बाईपास, और एक तुम्हारा जो सवाल है वो ये है कि यूजर का ओटीपी है अटैकर के पास कैसे आ जाएगा, यही पूछ रहे हो ना? हाँ सर। यार उसके लिए तो मतलब आप कई सारे टेक्निक यूज कर सकते हो यार, यू कैन यूज एन नंबर ऑफ टेक्निक, वही ये पेलोड डालो या पैकलोड डालो, दूसरा कौन सा टेक्निक है दूसरा यार मुझे नहीं पता। अच्छा सर, वेबसाइट से कैसे है, मतलब वेबसाइट का पता है आपको, वेबसाइट से कैसे बाईपास? नहीं यार ओटीपी के बारे में ज्यादा मुझे नहीं पता, ओटीपी में मेरा हाथ अच्छा नहीं। सर वेबसाइट में जो कुकीज होता है उसको कोई डिक्रिप्ट करने का कुछ पता है? वो आपको इसको मिल जाता है ना, इसको है तो सही, डिकोडर है तो सही इस पर, बॉक्सूट पे आप वहां से कर सकते हो, या फिर ऑनलाइन ऑनलाइन हैश टिकट डिकोडर वगैरह भी आता है वहां से कर सकते हो। बट उसको करोगे क्यों, चाहिए क्यों सर? पेंटेस्ट करेंगे वेबसाइट्स को, मतलब बहुत सारे वेबसाइट्स में होता है ना ओटीपी का जरूरत होता है, उनको ही पेन टेस्ट करेंगे। ओटीपी का जरूरत वो बहुत, हाँ मतलब लॉगिन के लिए। हाँ लॉगिन के लिए होता है, ठीक है। तो एक तो ओटीपी बाईपास होता है, वो तो अलग ही मेथड है भाई, लेकिन वो फॉर ओटीपी बाईपास ब्लॉक्स वगैरह पढ़ सकते हो, लेकिन हाँ ब्रोकन ऑथेंटिकेशन बाईपास ऐसा लिखा है। हाँ ब्रोकन ऑथेंटिकेशन कर सकते हैं। अच्छा थैंक यू सर। ओके इसके बारे में यार ज्यादा नॉलेज नहीं है मुझे, मैंने इस पे ज्यादा। सर देयर वाज अ डाउट कि मतलब लाइक यू आर व्हाइल यू आर स्टडीइंग, मतलब आप जब आपके लर्निंग फेज में थे, व्हाट वर द कॉमन मिस्टेक्स दैट अ पर्सन मेक्स व्हाइल स्टडीइंग, और मतलब ऐसे क्या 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 चीजें जो नहीं करने की ताकि आप जाके डेड एंड पे ना हो? मतलब देखो अगर मैं अपनी बात करूं तो मुझे मुझे स्टार्टिंग से ही मतलब मुझे स्टार्टिंग से ही एक होता है ना कि सब चाहते हैं कि बड़ा करना है, ठीक है मैं भी चाहता हूँ कि कुछ कुछ मजा मजेदार किया जाए, कुछ बड़ा किया जाए, कुछ ऐसा किया जाए जो मतलब ये तो चलो फिलॉसफी हो गया, लेकिन होता है सबके अंदर कि हाँ कुछ हमको दमदार करना है। तो उस चक्कर में आई गॉट मतलब मैंने एक स्टार्टअप स्टार्ट किया, तो वो मुझे लगा कि वो गलत टाइम में मैंने स्टार्ट कर दिया, क्योंकि फॉर स्टार्टअप आई लेफ्ट माई पेपर्स बिकॉज ऑफ विच मेरा 4 साल का डिग्री 5 साल में कम्प्लीट हुआ। बट इट आई गॉट टू लर्न अ लॉट ऑफ थिंग्स, आई गॉट टू लर्न कि कैसे होता है फेजेस, कैसे स्टार्टअप में कितने मतलब कहाँ कहाँ से क्या करना होता है, एंड हाउ टू raise the funding, I learned everything, कि कहाँ मुझे approach करना चाहिए funding के लिए। So today when I am working on different project, I am even working in entertainment field, मतलब short movies वगैरह बनाना, गाने वगैरह release करना, क्योंकि मुझे उसमें भी interest था, तो that I learned from the college. So लेकिन मेरा यही कहना है कि don't leave the study को छोड़ो नहीं, क्योंकि वंस अगर समय मतलब 4 साल का स्टडी 5 साल में निकलता है तो वो 1 साल दिक्कत होती है यार, मतलब वो 1 साल को मैनेज करने में, अगर आपका स्टार्टअप चल गया तो वेल एंड गुड है, अगर मेरा चल गया होता तो वेल एंड गुड था, बट नहीं चला तो वो मुझे मुझे पता है यार कि वो आई वॉज इन द डिप्रेशन, आई मीन फ्रेंकली स्पीकिंग कि मैं थोड़ा सा डिप्रेस हो गया 6-7 महीना। बट लेटर ऑन मैंने बैठ के सोचा, मैं घर गया या दोस्तों से मिला, मैं सोचा कि Which is that one thing that I'm good at? क्योंकि जब आप वो चीज़ फेल हो जाता है ना जिसके लिए आप हर चीज़ छोड़े हो, तो आपको लगता है कि यू आर यूजलेस, और ये मेरे साथ हुआ है। तो उस टाइम में आपको सोचना होता है कि कुछ तो ऐसा होगा ना जो आपको आता हो। तो मुझे पता था कि प्रोग्रामिंग तो भाई मेरे खेल के नहीं है, हैकिंग वोकिंग थोड़ा बहुत कर लेता था मैं, साइबर सिक्योरिटी में थोड़ा बहुत था, उसको मैंने लेके आगे बढ़ा। बट वो ये कि मैं ये बोलूँगा कि
स्टडी है, स्टडी को टॉप प्रायोरिटी पर रखो, किसी एक चीज पर फोकस करो। अगर यू वांट टू बी इनटू द हैकिंग और यू वांट टू बी इनटू द प्रोग्रामिंग, उसको ज्यादा टाइम दो। जो हमें हमें पता है, हमने अपने आप को एनालाइज नहीं करते, हमें ना पता होता है कि हम वो एक चीज कौन सा है जो हम जिसमें हम बेस्ट, जिसमें हमको ज्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती बट हमारा काम निकल जाता है। और मेरा वो साइबर सिक्योरिटी, मुझे ज्यादा कुछ नहीं करना पड़ता था, इमेजिन करना पड़ता था और मेरा काम निकल जाता है। दैट्स व्हाई मैंने इस चीज को आगे लेकर मूव किया कि हम मैं इसमें करूँ। अच्छा था। हेलो हेलो, यस सर, इट्स ऑडिबल, इज देयर एनी क्वेश्चन? व्हाट इज द यूज ऑफ हनीपॉट सर? हनीपॉट, हनीपॉट क्या होता है कि आई विल गो सो here, let's say you are from the victim part and you are into other nation who is going to be the enemy of your country. You two are from the defense background, I too am from the defense background, so we both try to make a trap, make a scenario that will look like so original, so that the attacker will come and fall into the trap, so that when it fall into the traps, we could scale over all its environment and know what are the things or what are the safety measures that he or she, that the department is using. That is what honeypot. Honeypot basically a trap hai, which is used to reconnaissance. और कुछ नहीं है। थैंक यू सर। एनी मोर क्वेरीज सर? सर ये प्रॉक्सी जनरेटर होता है, वो वर्क कैसे करता है? सर आई एम जस्ट आस्किंग वन क्वेश्चन सर। प्रॉक्सी, हेलो सर, एक क्वेश्चन, एक बार यस सर पूछो। सर जो टूल होता है ना जो प्रॉक्सी जनरेट करते हैं, एक्चुअली वो बैकग्राउंड में वर्क कैसे करता है प्रॉक्सी जनरेटर? प्रॉक्सी के बारे में ज्यादा नॉलेज नहीं है, थोड़ा सा कोशिश करूंगा बताने। प्रॉक्सी क्या होता है? बेसिकली आपको एक चैनल देता है, एक सेफ पैसेज देता है, एक बोल सकते हो कि एक पूरे नेटवर्क में, मतलब नेटवर्क को बेवकूफ बनाने का काम, आप हो उसी जगह पे। एक्चुअली सर हम कभी कभी वेबसाइट नहीं, कभी कोई जैसे प्रीमियम क्रियोसिटी वगैरह कुछ वेबसाइट हैं जिसे हम मतलब बाईपास कर सकते हैं प्रॉक्सी चेंज करके। बहुत सारे तो वो जो प्रॉक्सी वो जो खुद से जनरेट कर दे, जैसे हमने कहीं से निकाला, तो वो लोग कहाँ से इकट्ठी करते हैं प्रॉक्सी अगर हमें खुद से जनरेट करनी हो कल की? मतलब प्रॉक्सी बनाना चाहते हो या ला रहे हैं? जी हम प्रॉक्सी कहाँ से ला रहे हैं वो? अच्छा, प्रॉक्सी कहाँ से ला रहे हैं? डोमेन खरीदते हो, डोमेन लेते हो, गोडैडी वगैरह का नाम सुने हो? हाँ, डोमेन पता है। ये लोग का कैसे रजिस्टर करते हो, कहाँ से आते हैं ये? बेसिकली क्या करते हैं आप, आपको ये कंपनी है? अरे कंपनी को मारो गोली, मैं ये बता रहा हूँ। ये बेसिकली एक आपको एड्रेस देती है, दे प्रोवाइड यू एड्रेस, ठीक है? मान लो कि मैंने एक नेटवर्क पे एक्स वाई जी वेबसाइट को ब्लॉक किया हो, तुम्हारे डिवाइस का जो मैक एड्रेस है उसको मैंने ब्लैकलिस्ट में डाला हुआ है कि यू कैन नॉट एबल टू एक्सेस द एक्स वाई जी वेबसाइट, बट यू व्हाट यू डिड इज यू स्पूफ योर मैक एड्रेस एंड देन यू ट्राई टू ओपन द वेबसाइट, तो वो खुल जाता है। क्यों? क्योंकि फायरवॉल को लगता है कि ये जो मैक एड्रेस है ये तो बाहर का है, तो वो तो मेरे पास का तो कोई लेना देना है नहीं। तो वही है सेम चीज प्रॉक्सी का। व्हेन यू आर यूजिंग प्रॉक्सी, जब तुम प्रॉक्सी यूज करते हो तो तुम्हारा सिस्टम का आईपी एड्रेस फ्रिक्वेंटली चेंज होता है। यही कंपनियां करती है जो आपको प्रॉक्सी का सर्विस प्रोवाइड करती है। व्हेन दिस कंपनी प्रोवाइड यू द सर्विस ऑफ प्रॉक्सी, दे प्रोवाइड यू डिफरेंट टाइप ऑफ आईपी एड्रेसेस ऑन ए
सर्टेन टाइम टाइम रेट पे आपको डिफरेंट आईपी एड्रेस को प्रोवाइड करती है। इस चक्कर में क्या होता है कि योर फायरवॉल गेट कंफ्यूज और इट गेट फूल्ड, सो यू आर एबल टू एक्सेस द वेबसाइट। इसका मतलब जो हम क्रैकिंग वगैरह जो सारे करते हैं, ऐसे कोई भी प्रीमियम अकाउंट क्रैक करते हैं इसी प्रॉक्सी से, वो भी इसी सेम प्रोसेस से होता है, फिल्टर करते हैं। क्या चीज जैसे हमने कोई प्रीमियम वगैरह निकालते हैं ना, ऐसे नॉर्ड वीपीएन हो गया, वूट को हो गया, किसी का भी प्रीमियम अकाउंट वो करना है, वो भी तो प्रॉक्सी से फिल्टर करते हैं ना, अलग-अलग टूल से। यार अलग-अलग कंपनी के ना अलग-अलग और भी अलग टेक्निक यूज है। ये तो एक मैंने बेसिक चीज बताया कि टनलिंग कांसेप्ट का यूज किया जाता है, और उस टनलिंग कांसेप्ट में क्या होता है कि आपको एक नया मैं एड्रेस दे दूंगा, तो उस फायरवॉल को पता नहीं चलेगा कि हाँ आप वही हो, उसको लगेगा कि कोई दूसरा हो, एंड द फायरवॉल विल लेट यू बाईपास द सिस्टम। ऐसा हो बाकी जो अलग अलग कंपनी होती है वो अलग अलग उसमें और फीचर्स डाली हुई है। तो बेसिकली बेसिक कंसेप्ट तो यही है। हेलो, मैंने एक बार सुना था वो एक जावास्क्रिप्ट होती है जो मतलब रियल प्रॉक्सी निकाल सकती है, 4-6 लोगों के काम में आती है, वेबसाइट्स में वो सेट कर देंगे तो उसको रियल प्रॉक्सी मिल जाएगा। खोज सकता हूँ कहीं से भी, तुम कितना भी प्रॉक्सी यूज कर लो। सर वो तो आरडीपी एकदम सेफ है लगता है। रिमोट डेस्कटॉप में कोई अगर ये खोल ले वर्चुअल बॉक्स तब और क्या बोले, फिर से रिपीट करना क्वेश्चन। रिमोट डेस्कटॉप पे वर्चुअल बॉक्स अगर कोई खोल ले, तो आगे आगे तो बोलो। हाँ तो बोल रहा हूँ कि और ज्यादा सिक्योर होगा ना प्रॉक्सी से, तो बहुत ज्यादा सिक्योर। रिमोट डेस्कटॉप से अगर वर्चुअल बॉक्स खोल लेगा तो कुछ ज्यादा सिक्योर होगा, ये पूछना चाहता हूँ। हाँ मतलब कोई थर्ड पार्टी हमारा सिस्टम पर रिमोटली वर्चुअल बॉक्स खोल रहा है और तुम बोल रहे हो सिक्योर, मतलब ये तुम्हारा क्वेश्चन है? नहीं थर्ड पार्टी नहीं, मैं खुद खोल रहा हूँ रिमोट डेस्कटॉप। हाँ लेकिन तुम दूसरे डिवाइस से खोल रहे हो ना। हाँ ये तो है तुम्हारा जो रिमोट डेस्कटॉप के लिए जो तुम्हारा पोर्ट ओपन होगा उसकी भी तो वल्नरेबिलिटी चेक करो ना, अगर वो वल्नरेबिलिटी तुमने पैच किया हुआ है तो यू कैन गो फॉर इट, एंड अगर नहीं किया हुआ है लेटेस्ट में कोई बोल, लेट सपोज मान लो कि तुम कौन सा यूज कर रहे हो, टीम वीवर यूज कर रहे हो, ठीक है? नहीं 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 विंडोज का आरडीपी का पोर्ट 3390। हां जो भी हो एक्सवाइजेड जो भी हो, तो तुम मान लो कि कर रहे हो, तो जैसे तुम करोगे वो पोर्ट खुल जाता है, तो अगर उस पोर्ट से रिलेटेड कोई वल्नरेबिलिटी नहीं है या अटैकर के पास कोई ऐसा तरीका नहीं है टू ब्रीच इनटू योर सिस्टम, क्योंकि पोर्ट तो खुला है, आप कुछ भी कर लो जो अटैकर होता है वो पोर्ट को टारगेट करता है, पोर्ट खुला हुआ है और अगर उसका वल्नरेबिलिटी पैच किया हुआ है तो बच जाओ, अगर नहीं किया हुआ है फिर तो वो एंटर कर जाएगा ना भाई, क्योंकि पोर्ट तो खुला हुआ है, पोर्ट का सारा खेल है भाई। मगर उसको फिर भी आरडीपी का आईपी और पोर्ट वगैरह पता चलेगा, उसको मेरे डिवाइस कैसे पता चलेगा? मैंने कहा कि अटैक के लिए आईपी एड्रेस और आरडीपी का वो चाहिए, पोर्ट मैंने कहा ना, उसके पास अलग तरीके भी हो सकते भाई। मैं तेरे को एक चीज बताता, इंस्टाग्राम व्हाट्सएप और स्नैपचैट यूज करते हो ना? हाँ तो उस पर प्राइवेट अकाउंट भी होता है पब्लिक अकाउंट भी होता है। हाँ होता है। तो आई हैव सर्टेन मतलब टेक्निक्स जो मैं तुम्हारे प्राइवेट अकाउंट्स के स्टोरी को देख सकता हूँ, दीज आर द थिंग्स वी यूज फॉर तो क्या होती है जो प्रोटेस्ट वगैरह होते हैं या कहीं कुछ दंगा भड़क जाता है लोग उसको प्रोपागेट करते हैं, दिस इज हाउ फोरेंसिक टीम लुक इनटू इट। तो ऐसा नहीं है यार कि क्योंकि
there is one guy and name is Dr. Mr. Oops. वो legend है भाई, उसके बारे में पढ़ो, उसके papers को पढ़ो, he is legend. क्या नाम है सर? Dr. Mr. Oops. उसका तो चेहरा भी आज तक कोई नहीं देख पाया भैया. मतलब कहाँ का है वो, ये पता है सर? इंडिया का है भाई. अच्छा, नाम क्या बोला, थोड़ा लिख के दिखाएंगे? सुना सुना लग रहा हो यार. हाँ वो मस्त. एनी मोर क्वेश्चंस? Anyone has more queries? Hello, sir. Thank you, sir. Am I audible? Yeah. Am I audible now? Yeah, you are audible. Thank you, sir, for your valuable presence and enlightening us with your words and your for hard work too. I'm sure that your knowledge shared by you today will help each one of us in the coming days. Thank you, sir. Thank you. And sir, sorry for the inconvenience caused to you due to technical issues. Because once I was there, thank you.